देखिए दोस्तों, इस टाइम पे रात के 2:30 बज रहे हैं और ये मेरा प्लांट है। सब कुछ बंद पड़ा है, कितना वीरान लग रहा है। इस टाइम प्लांट के अंदर कोई नहीं है, शिफ्ट में सिर्फ अकेला मैं ही हूँ सिक्योरिटी ड्यूटी पे। आप देख सकते हैं कितना अंधेरा है और सुनसान है बिल्कुल। क्या आप लोग गए हैं कभी रात को 2:30 बजे अपने प्लांट में, बिल्कुल बंद प्लांट के अंदर? अगर गए हैं तो आपको कैसा फ़ील हुआ, कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएं। थैंक यू।